सुस्वागतम दोस्तों। आज की वीडियो में मैं आप लोग के लिए दो खांसी की सिरप लेकर आया हूँ। पहला सिरप है ब्रोजेडेक्स, दूसरा है जेडेक्स। दोस्तों आप देख लीजिए, ये इस तरह का होता है। डॉक्टर रेड्डी फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है। दोनों पेटेंट सिरप हैं, दोनों में एकदम देख लीजिए। जो पहला सिरप है ब्रोजेडेक्स है, इसके अंदर अगर आप फार्मूला आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको टर्बुटालिन सल्फेट मिलता है और ब्रोमोहेक्सिन HCl मिलता है, गुआनिफेंसिन रहता है और मेंथॉल सिरप रहता है। ठीक है ना, मेंथॉल बेस डाला जाता है। देख लीजिए, इसमें लिखा है वेट कप। वेट कप मतलब जो कप को पतला करके निकाले, मतलब जो बलगम वाली खांसी होती है उसमें काम करता है। इसका आप रेट देख लीजिए, 142 MRP दोस्तों है। फुल ब्रांडेड सिरप है। तो अगर आप बार्गेनिंग करेंगे मेडिकल वाले से तो आपको लगभग 10 रुपये की छूट दे देगा। 130 का पड़ेगा ये सिरप। देख लीजिए। अब इसके लाभ सुन लीजिए कि ये कभी यूज किया जाता है, इसका लाभ क्या है। इसका जो पहला लाभ है दोस्तों, खांसी के इलाज के लिए। अगर खांसी अचानक होती है जिसमें हवा तेज़ी से बाहर निकलती है और इस तरह गले में या श्वास मार्ग में फंसे बलगम को, हानिकारक तत्वों को दूर करने में मदद करता है। अगर यदि किसी रोगी को एलर्जी के कारण अगर ऐसा होता है तो परेशान बहुत होता है वो। ब्रोजेडेक्स सिरप के क्या काम है इसका, ये गाढ़े म्यूकस जो जम गया, बलगम आपका जमा हुआ है, उसको पतला करने में मदद करता है, जिसमें खांसी को ख़त्म करना आसान हो जाता है। इससे हवा अंदर लेना और बाहर निकालना आसान हो जाता है। यह एलर्जी के लक्षण जैसे आंखों से पानी आना, छींक आना, नाक के गले में जलन से राहत देता है और आपको बहुत ही आसानी से आराम पहुंचाता है। इसका जो तरीका है दोस्तों, इसका मिश्रण देख लीजिए कौन कौन सी दवा इसमें मिली रहती है और इसका तरीका क्या है काम करने का, ये किस प्रकार काम करता है। जो सिरप दोस्तों होता है, इसमें 4 दवाइयों का मिश्रण है। पहला है ब्रोंकाइटिस होता है, गुआनिफेंसिन दूसरा है, तीसरा मेंथोल है और टर्बुटालिन है। तो ब्रोमोहेक्सिन एक म्यूकोलिटिक एजेंट है। म्यूकोलिटिक मतलब जो म्यूकस बलगम को पतला और ढीला बनाता है, जिससे खांसी में आराम मिलता है। गुआनिफेंसिन एक ऐसा एक्सपोरेंट है जो दोस्तों श्वसन मार्ग, जो श्वास की नलिका में होने वाले जो चिपचिपापन है, जो म्यूकस जम जाता है, उसको कम करने का काम करता है, जिससे रोगी को अगर थोड़ा सांस भी फूल ले तो भी उसको आराम मिलता है। एलर्जी वाली जो एलर्जी वाली को होती है खांसी, जिनको अस्थमा है या थोड़ा अस्थमा जैसे स्थिति होती है, उसमें बहुत ही आराम देता है। तो दोस्तों ये गले में हल्की जलन से राहत देता है। जो टर्बुटालिन एक है, ये ब्रोंकोडायलेटर है। इसका काम है श्वसन, जो नलियाँ हैं हमारी, श्वसन नल की मांसपेशियाँ हैं, उनको बहुत ही आराम पहुंचाता है और उनको फैलाता है, जिससे सांस लेने में बहुत ही आसानी होती है। तो आप समझ गए होंगे कि ये किस तरह से काम करता है। और दोस्तों यह दवा सुरक्षित और बहुत ही प्रभावी है। आमतौर पर दोस्तों कुछ ही मिनटों में ये काम करना शुरू कर देता है और इसका प्रभाव कई घंटों तक रहता है। तो अगर डॉक्टर ने इसको पर्ची में आपको लिखा है तो उसके अनुसार ले। जब तक डॉक्टर आपको नहीं बोलता तब तक इस दवा को बंद ना करें और अपनी ज़िंदगी बहुत ही अच्छे जिएँ। तो दोस्तों ये तो हुई आपकी ब्रोजेडेक्स की बारी। और जो दूसरा है दोस्तों, जो जेडेक्स सिरप है, दूसरा जेडेक्स सिरप है, उसके बारे में देख लीजिए दोस्तों। दूसरा सिरप दोस्तों जो मैंने बताया आपको, जेडेक्स बताया है, जो जेडेक्स सिरप होता है, इसमें डेक्सामेथॉर्फोन है, हाइड्रोब्रोमाइड है और क्लोरोफेनामिन है, मेटलेट सिरप है। तो दोस्तों देख लीजिए, ये भी डॉक्टर रेड्डी फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया जाता है। और दोस्तों देखिए, ये हरे कलर का होता है, इसकी पहचान है। इसमें ऑलरेडी लिखा हुआ है फॉर ड्राई कप, नीचे लिखा, देख लीजिए, ध्यान देखिए, लिखा है फॉर ड्राई कप लिखा हुआ है, मतलब सूखी खांसी के लिए। जो बोलते हैं ना एकदम बच्चा खांसते खांसते मुँह लाल हो जाता है, आँख लाल हो जाती है, उसके लिए यूज़ होता है दोस्तों ये। तो इसका जो प्राइस देख लीजिए दोस्तों, जो इसका प्राइस है, इसका 144 प्राइस है। तो लगभग दोनों जो सिरप है इनका प्राइस सेम ही होता है लगभग दोस्तों। तो आप लोग इसको आप मेडिकल स्टोर से लेने जाएंगे, बार्गेनिंग करेंगे तो लगभग आपको 10 से 14 रुपये छूट देगा, क्योंकि ब्रांड सिरप है, इसमें बहुत ज़्यादा मार्जिन होती नहीं है। और मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोग को ब्रांड दवा ही बताऊँ दोस्तों। मैं फिर देखते हैं कि इसका तरीका क्या है दोस्तों। ये जेडेक्स सिरप है क्या। तो दोस्तों जो जेडेक्स सिरप होता है, इसका लाभ क्या है इस सिरप का है, पहले तो हम इसे देख लेते हैं ये काम कैसे करता है। तो जेडेक्स जो खांसी सिरप 2 दवा का मिश्रण होता है दोस्तों। क्लोरोफेनामिन मेलेट है और डेक्सोमेथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड है, जो दोस्तों सूखी खांसी से राहत देता है। और क्लोरोफेनामिन मेलेट एक एंटी एलर्जिक है, जो केमिकल हिस्टामाइन के प्रभाव को रोककर एलर्जी से जुड़ी खांसी को दोस्तों कम करता है। डेक्सोमेथॉर्फन हाइड्रोब्रोमाइड एक खांसी दबाने वाला तत्व है, जो मस्तिष्क में खांसी रोकने वाली केंद्र की जो गतिविधि है, मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधि को कम करता है और खांसी में दोस्तों राहत देता है। दोस्तों देख लेते हैं इसका लाभ क्या है दोस्तों इस सिरप का। दोस्तों ये सूखी खांसी में इलाज के लिए काम आता है।
जिसमें नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है। ऐसी खांसी दोस्तों जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता, इससे परेशानी होती है। आमतौर से दोस्तों में इससे गले में खारिश हो जाती है या खरखरेपन होता है या गले में खरखराहट होती है, उससे होता है। और जुखाम वाली खांसी, फ्लू, एलर्जी और गले में अगर गले में कुछ खिचखिच हो जाए तो उसके कारण हो सकता है। तो दोस्तों जेडेक्स खांसी सिरप सूखी और शुष्क खांसी को दबाता है। यह दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों में दोस्तों पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले के खराश में राहत देती है और आपकी दैनिक जो जीवन में गतिविधियाँ हैं उसको आपको पूरा करने में मदद करती है। आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा, जो जेडेक्स सिरप है ये ऐसी खांसी के लिए जिसमें बलगम नहीं निकलता हो। सिंपल सी मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ, जिसमें आपको बलगम बिल्कुल नहीं निकलता हो, सांस ना फूलती हो, सिर्फ खांसी आ रही हो, खांसते खांसते मुँह लाल हो जाता है। और जो दूसरा ब्रो जेडेक्स सिरप है दोस्तों, उसमें क्या है, जिन बंदों को खांसी आते समय सांस भी फूल रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो उनके लिए है। तो दोस्तों ये दोनों सिरप की जो जानकारी थी मैंने आप लोग के लिए साझा की। अगर दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई हो और अपने भाई की मेहनत का थोड़ा सा भी अगर आपको लगता है कि भाई मेहनत कर रहा है हमारे लिए, तो प्लीज़ मेरे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें दोस्तों, और अपने दोस्तों के साथ फॉरवर्ड करें। इसी आशा के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए गुड नाइट सर, और शुभ रात्रि और गुड मॉर्निंग। धन्यवाद।